हे गाइस, वेलकम टू अवर चैनल। मैं हूं आपका सोविक। आप देख रहे हो टेक बुक। चलिए आज का नया वीडियो स्टार्ट करते हैं। उसके पहले मैं एक बात बोलना चाहती हूँ, आप एक काम करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उसके बाद जो बेल वाले आइकन दिखेगी उसे भी दबा देना, क्योंकि मैं जब भी कुछ नया वीडियो लाऊं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। है गाइस, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं फर्स्टैग रिफ्लेक्स 2.0 का, जो एक स्मार्ट वॉच है। मतलब एक बढ़िया काम करने वाला वॉच है। आप फ़ोन के साथ वो यूज़ कर सकते हो। मतलब फ़ोन के साथ आप कनेक्ट कर लोगे तो फ़ोन का मैसेज वगैरह, कॉल वगैरह, उसकी नोटिफिकेशन, उसकी स्टेटस आपको दिख जाएगी। और इसके साथ और भी कुछ फीचर हैं जो मैं अभी दिखाने वाला हूँ और उसका अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देख रहे हो, फास्टैग रिफ्लेक्स 2.0 लिखा हुआ है यहाँ पे। और यह है इसका फीचर। चलिए इसको ओपन करते हैं। इसके अंदर जो पेपर मिलेगा उसके साथ आप फीचर बहुत बढ़िया तरीके से देख सकते हो। डब्बा गिर गया, लेकिन कोई बात नहीं, वो जाने दो उसको। ये देख रहे हो, रिफ्लेक्स 2.0 का कुछ पेपर है। और यहाँ पे देख सकते हो इसका कुछ फीचर दिया हुआ है। फर्स्ट टैग मूव ऑन रिफ्लेक्स 2.0। जो इसका एक वर्जन था, जो पहले वाला था उसमें कुछ चीज़ नहीं थी, जो इसमें नया ऐड किया गया है। आप देख सकते हो, कॉल एंड व्हाट्सएप का डिस्प्ले आएगा। मतलब उसका जो नोटिफिकेशन इस वॉच के डिस्प्ले में आएगा, वो पहले वाला में नहीं था। और इसमें कैमरा कंट्रोल कर सकते हो, अपनी मोबाइल की कैमरा इस वॉच से कंट्रोल कर सकते हो, जो पहले वाला में नहीं था। और फाइंड योर फोन, इस फीचर भी पहले वाला में नहीं था। जो मतलब आपका फ़ोन शायद कहाँ पे छुप, मतलब खो गया है शायद, सोचो, तो अपनी वॉच से वो ढूंढ सकते हो। वॉच आपको ढूंढने में हेल्प करेगा। ये तीनों फीचर पहले वाला में नहीं था, लेकिन इस वाला में नए से ऐड किया गया है। वो इसका 10 डेज़ का पावर रिजर्व है। मतलब 10 डेज़ तक अपनी आप इसे यूज़ कर सकते हो बैटरी के थ्रू। और इसके बाद इसमें है वाइब्रेशन अलार्म। मतलब अलार्म देगा जो वॉच को वाइब्रेट करेगा। मतलब आपको जितनी जल्दी इसको पता चल जाए, मतलब आपका वॉच अलार्म दे रहा है, वो आपको जल्दी से पता चल जाएगा। और IP x6, मतलब वाटर रेजिस्टेंट है ये। इसका फीचर का मुझे डिटेल्स में मालूम नहीं। मतलब तो भी मैं बोल सकता हूँ, इसका बारे में कुछ बता सकता हूँ। मतलब ऐसा नहीं, जो वाटर रेजिस्टेंट है तो आप इसको डुबा के, पानी में डुबा के रख दो, ऐसा नहीं है। लेकिन आप थोड़ा सा पानी, मतलब बारिश में भीग भीग गया तो ठीक रहेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन आप पानी में डुबो के नहीं रखने का है। ओके। और इसका आप देख सकते हो सीडेंटरी रिमाइंडर। ये तो मेरे को पता नहीं है। अ, ठीक है, इसे छोड़ देते हैं, नेक्स्ट बार में बता देंगे इसको। और स्टेप डिस्टेंस एंड कैलोरी ट्रैकर। मतलब आप इस घड़ी को जब तक अपनी बॉडी के साथ अटैच रखोगे, तो आप कितना स्टेप कवर किया और कितना कैलोरी बर्न किया, तो आपको एक ट्रैकर के माध्यम से आप जान सकते हो। और इसके बाद स्लीप ट्रैकर आपको, मतलब स्लीप ट्रैकर का मतलब आप समझ ही रहे हो। मतलब आप कब सोने जाओगे, उसका कुछ ट्रैकर वगैरह है, कब उठना पड़ेगा उसका कुछ ट्रैकर है। मतलब आप समझ ही जाओगे। मतलब मुझे तो ज़्यादा मालूम नहीं, मैंने नया खरीदा और मुझे जितनी जानकारी थी मैंने बता दिया। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ओलेड डिस्प्ले है। मतलब इस घड़ी का जो डिस्प्ले ओलेड डिस्प्ले है। और यहाँ पे देख रहे हो, दिख रहा है डाउनलोड ऐप फ्रॉम एप्पल एंड प्ले स्टोर। मतलब आप iOS और एंड्रॉयड के साथ यूज़ कर सकते हो। और इसका जो एप्लीकेशन होगा वो आप वो ऐप स्टोर में मिल जाएगा iOS के लिए। और जो एंड्रॉयड के लिए होगा वो आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। चलिए इसका अभी बॉक्स कंटेंट देखते हैं। ये देख रहे हो, मैंने जो वॉच का बैंड ऑर्डर किया वो ग्रीन है। इसे तो और कुछ भी नहीं है यहाँ पे, आप देख सकते हो। ये देखो, फर्स्ट टेक का वॉच है। जो यहाँ पे इसका कुछ शायद
कुछ ब्रांडिंग या कुछ लिखा हुआ है, चलिए जूम करके देखते हैं। हाँ, कुछ लिखा हुआ है, कुछ नंबर लिखा हुआ है। चलिए, नंबर की कोई जानकारी नहीं चाहिए मेरे को। ये देखो, फास्टैग का एक लोगो दिया बटन है। आप वॉच को कंफर्टली के साथ यूज़ कर सकते हो, मतलब आपको जितना चाहिए आप उतना उसे बढ़ा सकते हो, छोटा कर सकते हो। और दो ग्रिप के साथ है जो आपको मजबूती से पकड़ने में काम आएगा। चलिए इसको ओपन करते हैं। ओ, चार्ज तो नहीं है। ठीक है, चार्ज नहीं है, कोई बात नहीं। तो आपको तो मैंने दिखा दिया इसका काम क्या है। आप चार्ज कैसे होगा मैं दिखा देता हूँ एक बार आपको। इसे थोड़ा ज़्यादा चाप नहीं है, आप थोड़ा प्रेशराइज करो यहाँ पे, साइड पे करने पे ऐसे निकल आएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे एक यूएसबी है। आप यूएसबी को अपनी फ़ोन के चार्जर के साथ, मतलब आपका कोई जो एंड्रॉयड का फ़ोन का चार्जर है, ऐसे आप इसे लगवा दो। और इसके साथ आपको इसको फ़ोन में जो देख रहे हो आप, जी सेंसर ओके, रिफ्लेक्स V901809 ओ ऑन हो गया, मतलब चार्ज में लगाने की ज़रूरत नहीं। शायद कुछ बैटरी बचा हुआ था और चार्जिंग में आने के लिए जब कनेक्ट हो गया तो ऑन हो गया। ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए, ऑन तो हो गया। चार्ज तो नहीं है, यहाँ पे दिख रहा है चार्ज नहीं है, चार्ज देना पड़ेगा। ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए, आज का तो अनबॉक्सिंग हो गया। नमस्ते।